खबर आपको बता देते हैं। लखीमपुर खीरी में 2 दिनों से लगातार बारिश हो रही है। तेज मूसलाधार बारिश से आमजन को गर्मी से राहत मिली है। बारिश ने नगर पालिका प्रशासन की व्यवस्थाओं की पोल खोल दी। नगर में जगह जगह सड़कों पे जल भराव हो गया है, गंदा पानी जमा हो गया है। किस तरीके से प्रशासन काम करता है, ये तस्वीरें आप देख सकते हैं। इन तस्वीरों को देख करके नगर पालिका क्या क्या कुछ व्यवस्थाएं कर रहा है, इसका अंदाजा आप लगा सकते हैं। मामला तहसील पलिया का आपको हम बता रहे हैं। 2 दिन से लगातार बारिश हो रही है, जिसकी वजह से सड़कों में जल भराव हो गया है, गंदा पानी भर गया है। बारिश ने नगर पालिका प्रशासन की पोल खोलकर रख दी है। तस्वीरें आप देख सकते हैं किस तरीके से जल भराव हो गया है, लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है।